बात करने वाले हैं छोटे बच्चे के कोल्ड या कफ को कैसे ठीक करना है। मैं सिर्फ 2 सोल्यूशन बताऊंगी जो मैंने अपने बेबी के लिए यूज़ किया। मेरा बेबी 5 मंथ्स का है, तो मैंने उसको दवाई नहीं दी। हाँ, अगर आपको ज़्यादा हो गया बच्चों को तो डॉक्टर के पास लेके जाए, पर कोशिश करें कि घर में ही सोल्यूशन निकालें। तो मैंने सिर्फ 2 ही तरीके यूज़ किए हैं उसको ठीक करने के लिए। मैंने क्या किया, उसको जैसे उसको कफ स्टार्ट ही हुई थी तो मैंने क्या किया, सरसों का तेल में लहसुन को अच्छे से पकाया। उस तेल को ठंडा होने के बाद उसकी नेक, उसकी छाती, उसकी कमर और उसके पैरों पर अच्छे से रब किया। अच्छे से मसलने के बाद उसको जुराबें बना दी, टोपी बना दी, क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है, ये नहीं गर्मी में बनाना है। हाँ, अब वेदर ठीक है, इसके अकॉर्डिंग मैंने उसको सॉक्स बना दी, टोपी बना दी और अच्छे गर्म कपड़े बना दिए और अच्छे से ब्लैंकेट में लपेट के सुला दिया। इससे उसको एकदम आराम हुआ। और अगर कोल्ड है तो उसका एक ही तरीका है, मैंने यूज़ किया, मैंने विक्स यूज़ की है, बेबी रब विक्स आती है, ये वो यूज़ की स्पेशल बेबीज़ के लिए है। ठीक है, इसमें क्या है, ये आपको 3 महीने या 3 महीने से ऊपर के बच्चे के लिए यूज़ करनी है, उससे कम के लिए यूज़ नहीं करनी। तो इसी 3 महीने या उससे बड़े बच्चे के लिए है। इसको मैंने कैसे यूज़ किया है, इसको मैंने जुकाम के लिए यूज़ किया है। इसका तरीका ये है, उसकी छाती पर लगाया, उसकी कमर पर लगाया, उसकी पैरों पर लगाया, उसकी नाक पे और फोरहेड पे, और फिर उसको अच्छे से कवर किया। कवर कैसे किया, सॉक्स से भी, अच्छे फुल स्लीव के गर्म कपड़े और टोपी से। और 2-3 बार मैंने इसको यूज़ किया है तो काफ़ी आराम मिला है। यही 2 सोल्यूशन आप भी यूज़ करें, और किसी और या दवाई लेने से अच्छा है बच्चों को इन चीज़ों से ज़्यादा आराम मिलेगा, क्योंकि दवाई बच्चा नहीं ले पाता। आई होप आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और अगर मिली है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि औरों को भी सोल्यूशन मिले, और सब्सक्राइब करें प्लीज़ मेरे चैनल को। थैंक यू।